हमने अपना गियर बॉक्स रिपेयर कर लिया, जिसका ये नीचे वाला इसका जो बेरिंग था वो ख़राब हो गया था और उसको हमने चेंज किया। और इसमें जो बेरिंग होता है वो होता है वन वे बेरिंग होता है, जो कि एक साइड पे रोटेट करता है, दूसरी साइड पे लॉक होता है। ये इस तरह ये आपको इसका पुराने वाला बेरिंग भी दिखाते हैं। तो ये इसका पुराने वाला बेरिंग है जो ख़राब था, इसे हमने चेंज किया। हमारा गियर बॉक्स, ये वॉशिंग मशीन, ये जो गियर बॉक्स है ये बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे फिट करते हैं। ये इस तरह इसके ये नीचे स्क्रू हैं वो लगाएंगे। गियर बॉक्स हमने फिट कर लिया अच्छे से। अब इसके ऊपर हमने इसकी जो मोटर है उसको फिट करेंगे। ये मोटर भी फिट हो गई गियर के बॉक्स के ऊपर और इसको अच्छी तरह से टाइट कर दें। इसके जितने भी स्क्रू हैं, ये मोटर भी फिट हो गई है। अब हम इसको मशीन के अंदर फिट करेंगे इसको। गियर बॉक्स हमने मशीन की बॉडी में फिट कर दिया। ये इसकी फाउंडेशन होती है, इसके स्प्रिंग है ये इसी साइड पे, वो पहले भी आपको दिखाया था। तो इसी तरह आपने इसको फिट कर देना। तो ये गियर बॉक्स हमारा फिट हो गया, गियर बॉक्स और उसके ऊपर मोटर भी। ये टब को इसके साथ फिट कर दिया। इसके तीन ये स्क्रू लगे होते हैं बोल्ट, एक इधर है, एक इसी तरह उस साइड पे है और एक ये बॉडी के इस साइड पे।
ये तीनों अच्छी तरह से टाइट कर दें और ये आपका टप जो है ये फिट हो गया है बाहर वाला। उसके बाद अंदर वाली जो उसकी बास्केट है वो हम फिट करेंगे इसमें। ये शाफेट को थोड़ा सा ऑयल ज़रूर इसको लगाएं ताकि इसमें सील जो है आराम से जो है इसमें फिट हो जाए। अच्छी तरह से इसको बिठा दें। नीचे इसके वो बना होता है इसका कट से बने होते हैं, ये उसमें बैठ जाएगी। और जो इसके ऊपर अभी बिठाएंगे जो पानी को रोकती है, ये सपोर्ट करती है इसको टब को, और जो पानी को लीक होने से रोकती है वो सील, वो हम आपको दिखाते हैं। वो यहाँ से बाज़ दफ़ा मार्केट में अवेलेबल नहीं होती। इसके ऊपर वाली वो लेके आओ। इसमें ये रिंग है और ये रिंग जो है वो लूज़ हो गया, जिसकी वजह से साइड से पानी जाता। तो हमें ये मार्केट से मिली नहीं, तो हमने उसके लिए जो है ना ये रिंग है ये लिया और इसके ऊपर एडजस्ट करेंगे। ये इसके ऊपर बिल्कुल टाइट और फिक्स आई है, और ये साइडों से बिल्कुल अच्छी तरह ग्रिप हो गई है। अब इसके ऊपर हम दूसरा जो इसका टप है वो हम फिट करेंगे। ये टप हम इसके ऊपर फिट कर रहे हैं। देख रहे हैं कि इससे पहले बिफ़ोर कैसे था और ये आफ्टर हमने सारा इसको अच्छी तरह सर्विस भी किया, तो साफ़ हो गया। ये इस टप को जो है इसका ये साथ में ये इसका टक है जो बना हुआ है, इसको बिल्कुल यहाँ पे लेके आना। ये स्क्रूज के इस तरह लगाएं। तो साथ इसको फिक्स करें। गेयर बॉक्स कंप्लीट फिटिंग हो गई है इसकी, साथ में टप को फिट कर दिया। अब इसके ऊपर हम एजिटेटर लगाएंगे।
इसके ऊपर डस्ट कैप लगाएंगे। ये फिट हो गई, कंप्लीट फिटिंग हो गई है। अब हम इसको क्लोज़ करेंगे मशीन को, सारा इसके कवर शवर लगा के। बड़े भी मार दिया जल्दी में आ जाना। ये कंप्लीट फिटिंग हो गई, गेयर बॉक्स रिपेयर हो गया है और सर्विस भी कर दी है इसको। इसमें सारा आपको बताया है, खोल के सर्विस करने का भी तरीका है इसी वीडियो में, और गेयर बॉक्स को रिपेयर करने का भी तरीका पूरा आपको बताया भी और दिखाया भी है। और वीडियो हमारी कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। ये वीडियो में कैलविनेटर USA वॉशिंग मशीन मॉडल है, उसका हमने टॉप लोडर, उसके हमने गेयर बॉक्स रिपेयर भी किया और साथ में वॉशिंग मशीन को कंप्लीट सर्विस भी की। ज़रूर हमें बताएं कि कैसी वीडियो लगी, अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दें। दुआओं में याद रखें, खुश रहें, अल्लाह हाफ़िज़।